साल का आखिरी आईपीओ इंडोफार्म इक्विपमेंट का धमाकेदार आगाज होने वाला है। 31 दिसंबर को यह आईपीओ खुलेगा और आप 2 जनवरी तक इसमें निवेश कर सकते हैं। कंपनी ने प्राइस बैंड 204 से 215 रुपए तय किया है। खास बात यह है कि ग्रे मार्केट में इसके शेयर अभी से 50 रुपए के प्रीमियम पर ट्रेड कर रहे हैं, यानी लिस्टिंग पर 24% तक मुनाफा मिल सकता है। इस आईपीओ से जुटाई गई फंड का इस्तेमाल कंपनी अपने विस्तार और कर्ज चुकाने में करेगी। क्या आप इस आईपीओ में निवेश करेंगे? अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। बिजनेस और स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।